दोस्तों, ये जो आप पक्षी देख रहे हैं इसका नाम जकाना चिक है। ये बहुत ही होशियार पक्षी है। ये पक्षी अफ्रीका, अमेरिका और दक्षिण एशिया में पाया जाता है। जब ये पैदा होता है तब ये आकार में बहुत ही छोटा होता है, लेकिन इसके पैरों में उंगलियों का साइज काफी बड़ा होता है, जिसकी वजह से पानी में पत्तों के ऊपर आसानी से चलता और दौड़ता है। खतरा महसूस होने पर ये पानी में डुबकी मार लेता है और अपनी चोंच बाहर रखता है ताकि सांस ले सके। दोस्तों, ये जानकारी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर करना।